वाह, आपकी नई गाड़ी कितनी अच्छी है, कितनी कूल है। शाम की सीट पर यहाँ पे लगती है ना? वाह, इसमें तो पावर बटन्स भी हैं, विंडोज से ऊपर नीचे जाती है। ओह माय गॉड, इसमें तो टच स्क्रीन भी है, म्यूजिक। वाह, इसमें तो पावर सीट भी है। वाह, इसमें तो डुअल क्लाइमेट भी है। ओह माय गॉड, हीटेड सीट्स, ये लेदर सीट्स है ना? ये तो भैंस से बनती हैं, है ना? शाम में आपके स्टीयरिंग व्हील पे बटन इतने सारे किस चीज़ के हैं? बताए ना बटन किस चीज़ के हैं? यार जब से गाड़ी में बैठी हूँ बातें करती जा रही हूँ, मैं नई गाड़ी का एक्सीडेंट करवा दी है। हाय अल्लाह, हाय अल्लाह। तुम्हें क्या हुआ है? मेरे तो एयरबैग्स भी नहीं पॉप आउट हुए। अगर मैं मर जाती तो बिल्कुल बेकार गाड़ी, मुझे नहीं बैठना। भाई अम्मी, भाई अबू। अच्छा बेटा, हम 2 दिन के लिए जा रहे हैं, घर का ख्याल रखना और बिजली नहीं जाया करना। नहीं नहीं, मैं क्या बिजली जाया करूंगा। मैं बता रहा हूँ, बिल ना आए। आप फिक्र नहीं करें। अच्छा दानिश बेटा, वो मैं गाड़ी की वाह वाह, तू तो इंज तैयार हो रही है जब तेरा ब्याह है। हैं जल्दी कर, नाले नासर दे ब्याह दे कार्ड किन्ने पैसे पाइए? 10 पाउंड पा लो। 10 पाउंड? नसरीन तेरा दिमाग ठीक आ? साडे सके रिश्तेदार आ, खून दा रिश्ता, तो तू कहनी 10 पाउंड पा दे सिर्फ? खानदान दे विच पहली दफा इन्ना वड्डा ब्याह हो रहा है, तो तू कहनी सिर्फ 10 पाउंड पा दे? 1984 ਦੇ ਵਿੱਚ ਪਹਿਲੀ ਦਫਾ ਜਦੋਂ ਇਸ ਮੁਲਕ ਚ ਆਇਆ ਸੀ ਨਾ ਮੈਂ, ਨਾਸਰ ਦੇ ਪਿਓ ਨੇ ਮੈਨੂੰ ਨੌਕਰੀ ਲੈ ਕੇ ਦਿੱਤੀ ਸੀ, ਤਾਂ ਤੂੰ ਕਹਿੰਦੀ ਹੈ 10 ਪਾਉਂਡ ਪਾ ਦੇ? कैसी औरत है तू कंजूसे? 15 पाउंड पा दो फिर। मैं भी नहीं सोचा सी। चल चलिए, रोटी खुल जानी।